कफ, सर्दी, खांसी, जुकाम ये सारे बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम है। लेकिन कोरोना के इस टाइम में ये सारे प्रॉब्लम ने बहुत ही भयानक स्वरूप ले लिया है। हमारे आसपास अगर कोई खांसी या छींकते तो हम अलर्ट हो जाते हैं। ये सारे प्रॉब्लम को कम करें, ऐसे कुछ ट्रीटमेंट्स आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। हेलो, नमस्कार एंड वेलकम फ्रेंड्स। कलर थेरेपी में अगर जब गले में ज्यादा खराश है तब थंब के इस एरिया पर रेड कलर का डॉट दीजिए। जब नाक बंद है, ज्यादा छींके आ रही है, तब आप यहाँ ऊपर थंब के इस एरिया पर रेड डॉट दीजिए। और सर्दी के साथ ज्यादा सिरदर्द है तब आप बैक साइड में नेल के नीचे के इस एरिया पर ब्लू कलर का डॉट दीजिए। ये सारे बाइलेटरल पॉइंट है, आपको दोनों हाथों में सेम जगह पर मिलेंगे। कलर थेरेपी में आपको मार्कर पेन या स्केच पेन दोनों में से एक का ही यूज करना है। दूसरे किसी भी टाइप के कलर का यूज इस थेरेपी में नहीं करना है। राइट साइड के स्मॉल फिंगर के लास्ट जॉइंट, यहाँ हमारे लंग्स के सारे पॉइंट्स है, तो इस जॉइंट पर आप एक मिट्टी की पट्टी लगा कर रखिए। 6 से 8 घंटे इस जॉइंट पर मिट्टी पट्टी को लगाकर रखिए। इस तरह मैग्नेट थेरेपी भी हम राइट साइड के थंब पर ही करेंगे। राइट साइड के थंब पर आगे की तरफ ये दोनों पॉइंट को इस तरह से आप प्रेस कीजिए। 4 से 5 बार थोड़ा डीप प्रेशर दीजिए ताकि ये दोनों पॉइंट हमारे स्टिमुलेट हो जाए। इसके ऊपर हम फ्यूल मैग्नेट लगाएंगे, जो कि एक तरफ से व्हाइट और एक तरफ से येलो होती है। व्हाइट कलर स्किन पर टच करे, इस तरह से हम ये दोनों तरफ मैग्नेट लगाएंगे। इनसे ये दोनों पॉइंट हमारे सीडेड होंगे। दोनों तरफ व्हाइट कलर मैग्नेट का स्किन पर टच करे, इस तरह से मैग्नेट को लगाना है। इनसे ये दोनों पॉइंट हमारे सीडेड होंगे। ये सारे मैग्नेट आपको 6 से 8 घंटे लगाकर रखने हैं। मैग्नेट के रिजल्ट आपको फास्ट मिलेंगे। 10 साल से छोटी उम्र के बच्चे और प्रेग्नेंट वुमन को ये मैग्नेट यूज नहीं करने हैं। इनकी जगह आप मेथी दानों का यूज कर सकते हैं। अगर आपके पास मैग्नेट नहीं है तो आप इन्हें किसी नजदीकी एक्यूप्रेशर सेंटर पर जाके परचेस कर सकते हैं, या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर लिंक दिया है, वहाँ जाके भी आप इन्हें परचेस कर सकते हैं। ये इन्फॉर्मेशन आपको यूजफुल लगी तो इस वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ज्यादा से ज्यादा लोगों तक ये इन्फॉर्मेशन को पहुँचाइए, क्योंकि ये बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम है जो सबको होती ही रहती है। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। स्वस्थ रहिए, खुश रहिए, मस्त रहिए। हैव अ ग्रेट डे।